नमस्कार दोस्तों। रोलैंड SPD-20X का ये मॉडल है। इसके कुछ साउंड में तेज हमिंग साउंड आने का प्रॉब्लम है। पैड 2 और 3 के इंस्ट्रूमेंट में तेज हमिंग आ रहा है, बाकी पैड के साउंड क्लियर है। रिपेयर सर्विस के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करें। रिपेयर के बाद पैड 2 और 3 का साउंड बिल्कुल क्लियर है।